अरे मुझे खांसी नहीं है भाई, मैं आपको बता रही हूँ कि आजकल मौसम ऐसा चल रहा है जिसमें खांसी की प्रॉब्लम हर किसी को आ रही है। हमारे पास भी बहुत सारे केसेस आ रहे हैं। तो पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि जैसे खांसी की प्रॉब्लम अगर हो जाती है बिकॉज मौसम चेंज हो रहा है, तो उस कंडीशन में आपको करना क्या है। आपको लेनी है काली मिर्च, तुलसी और साथ में लेना है आपको लेमन ग्रास। इसको पानी में बॉईल करना और उसका पानी लेना है। खांसी किसी भी तरह की हो वो ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर आप रेगुलर कुछ ना कुछ मेडिसिन ले रहे हो और रिजल्ट फिर भी 0 आ रहा है, तो एक बार इसको ट्राई करके देख लो। और इन केस आपको लगता है कि खांसी हमारी पुरानी चली आ रही है, 3 हफ्ते से ज्यादा हो गए हैं, तो उस कंडीशन में इसको आप इग्नोर मत करें। आप अपने डॉक्टर के पास जाएं, टेस्ट करवाएं, एक्सरे करवाएं और डायग्नोज कराएं कि प्रॉब्लम कहाँ पे है। इस चीज को इग्नोर मत करें। आयुर्वेदा के साथ में हम छोटे छोटे नुस्खे आपको बता रहे हैं जो आप घर पे खुद कर सकते हो। लेकिन अगर हम डायग्नोज कराते हैं कि हमारी ये प्रॉब्लम अलग तरह की है, तो उसका उस हिसाब से ट्रीटमेंट होना चाहिए।